क्या होगा अगर दुनिया का सारा कचरा वोल्केनोज में फेंक दिया जाए, क्योंकि दुनिया में हर साल 2 करोड़ से भी ज्यादा कचरा फेंका जा रहा है, जिसकी वजह से पॉल्यूशन दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। अब कचरे से छुटकारा पाने का सबसे अच्छा तरीका है कि उसे वोल्केनो में फेंक दो, जिससे कचरा जल के राख हो जाएगा और पॉल्यूशन भी नहीं होगा। वेल, ये तरीका सोचने में कितना आसान लग रहा है, लेकिन रियलिटी तो ये है कि ये तरीका बहुत ही खतरनाक है। जैसा कि इस वीडियो में आप देख सकते हो कि जब इस आदमी ने कचरे का छोटा सा टुकड़ा सोए हुए वोल्केनो में डाला तो वो छोटा सा टुकड़ा लावा के साथ तुरंत ही रिएक्ट कर गया और धीरे धीरे बड़ा होने लगा। जरा सोचो, उस आदमी ने सिर्फ छोटा सा ही टुकड़ा वोल्केनो में डाला था, जिससे इतना बड़ा वोल्केनो जाग गया। तो सोचो, पूरी दुनिया में 2 मिलियन टन से भी ज्यादा कचरा है, अगर उसे वोल्केनो में डाल दिया जाए तो क्या होगा।